अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू एजुकेशनल ग्लोब। एक बार फिर आपके साथ हाजिर है सर सर रमज़ान एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों जैसे कि अभी सिंध पुलिस जूनियर क्लर्क के जो टाइपिंग टेस्ट हो रहे हैं, तो टाइपिंग टेस्ट कैसे आएंगे, उसमें कौन कौन से पैराग्राफ होंगे, कौन से सॉफ्टवेयर पे लेंगे, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले तो आपकी स्लिप में मैं आपको कुछ इंस्ट्रक्शन बता रहा हूँ जो आपको वो फॉलो करनी है, ठीक है। स्लिप में आपकी मेन चीज़ ये है कि आपको कह रहे हैं कि इट इज़ नेसेसरी टू ब्रिंग योर कोविड-19 वैक्सीनेशन रिकॉर्ड कार्ड टू सिट इन द टेस्ट। आपको जो है वो वैक्सीनेशन कार्ड का जो है वैक्सीनेशन का जो है वो कार्ड आपको जो मिलता है नादरा की तरफ से, वो वाला आपके पास होना चाहिए। अच्छा, मैंने जो टेस्ट दिया था कल 13 डेट को, तो मैं लेकर गया था, लेकिन वो चेक नहीं किया था उन लोगों ने, ठीक है। लेकिन आपको फिर भी लेकर जाना है, और उसके साथ साथ जो आपको स्लिप ओरिजिनल लेके जानी है, और आपको जो है वो सिनाइसी ओरिजिनल वो लेके जाना है। और फिर लास्ट में जो है आपको यहाँ पे पिक्चर लगानी है। देखें ये वाला आप देख रहे हैं यहाँ पे, स्टेपल योर मोस्ट रिसेंट कलर्ड पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ हेयर मैंडेटरी फॉर टेस्ट। यहाँ पे आपको फोटो जो है वो लाजमी लगाना है, ठीक है। तो अभी हम आते हैं टाइपिंग वाले जो है सॉफ्टवेयर की तरफ। अभी ये टाइपिंग जो ले रहे हैं वो टाइपिंग मास्टर 10 पे ले रहे हैं, ठीक है। टाइपिंग मास्टर 10 में ओपन करता हूँ यहाँ पे, और फिर मैं आपको बताता हूँ कि कौन कौन से टॉपिक पैराग्राफ पे जो है वो टेस्ट ले रहे हैं, ठीक है। तो अभी ये जैसे ही टाइपिंग मास्टर 10 ओपन हो जाएगा, तो फिर हम जो है वो टाइपिंग टेस्ट वाला पैराग्राफ जो है वो ओपन करेंगे, और उसके बाद जो है, अच्छा ये लोग जो टाइपिंग ले रहे हैं वो किसी एक जो है वो पैराग्राफ पे नहीं ले रहे, डिफरेंट पैराग्राफ पे ले रहे हैं। अभी वो कौन कौन से पैराग्राफ होंगे और कौन कौन से हैं मैंने दिए हैं, तो फिर मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने एक जो है वो टेस्ट दिया है, तो मेरे वाले जो टेस्ट में पैराग्राफ था वो फादर ऑफ कंप्यूटिंग का था। अच्छा, उसकी टाइम ड्यूरेशन क्या होगी? टाइम ड्यूरेशन जो है वो 2 मिनट ले रहे हैं। अच्छा, इसमें मैं आपको अभी जूम करके दिखा देता हूँ भाई इन लोगों ने कौन कौन सा। यहाँ पे जो सेकंड नंबर पे ऑप्शन है एस्ट्रोनॉट्स, एक तो ये वाला आया था, और उसके बाद जो है वो नीचे जो है वो ये फादर ऑफ कंप्यूटिंग, ये वाला, ये देखें जहाँ पे जो हाईलाइट लगा हुआ है, ठीक है, ये आप लोग देख सकते हैं फादर ऑफ कंप्यूटिंग वाला, ये ऑब्जर्वेशन ऑफ दी फादर ऑफ कंप्यूटिंग, ये वाला पैराग्राफ दिया था। सिर्फ आपको 2 मिनट देंगे। अच्छा, उसमें कीबोर्ड वहाँ पे जो है अगर कोई साथ लेकर जाता है तो ठीक है, अगर नहीं लेकर जाता तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि वहाँ पे जो कीबोर्ड्स हैं माशाल्लाह सारे अच्छे हैं। और आपको टेस्ट करने से पहले जो आपको नोट पैड पे जो हम विंडो आर प्रेस करके नोट पैड लिखते हैं, यहाँ पे नोट पैड पे आपको जो है वो प्रैक्टिस करवाते हैं। ये वाला आपको जो है वो सेंटेंस बताएंगे, अ क्विक ब्राउन फॉक्स जम्प्स ओवर दी लेजी डॉग, ठीक है, ये वाला आपको बताएंगे, और जम्प्स ओवर दी लेजी डॉग। अच्छा, इसमें क्या है, इसमें जो है वो ओवरऑल जो है अल्फ़ाबेट के सारे जो लेटर्स हैं वो आ जाते हैं, ठीक है। अ क्विक ब्राउन फॉक्स जम्प्स ओवर दी लेजी डॉग, ए से लेकर जी तक सारे इसमें अल्फ़ाबेट आ जाते हैं। वहाँ पे आपको ये सबसे पहले टेस्ट करवाएंगे कि आपका कीबोर्ड ठीक है। उसके बाद आपको जो है कोई भी पैराग्राफ दे के, फॉर एग्जांपल मैं ऑब्जर्वेशन ऑफ दी फादर ऑफ कंप्यूटिंग पे जो है मैं आपको अभी टाइप कर, अच्छा इसमें हम स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट के बाद आपके सामने जो है फिर जो है वो काम कोई इंस्ट्रक्शन आपको देंगे, उसके बाद जो तकरीबन 2 मिनट लग जाते हैं, आप तब तक जो है पैराग्राफ पढ़ लीजिएगा। अच्छा, इसमें मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप जो है वो टाइपिंग टेस्ट पास कैसे करें। जैसे आपके सामने पैराग्राफ आए, जैसे अभी ये पैराग्राफ आया हुआ है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले उस पैराग्राफ को रीड करना है, ठीक है। रीड कर दें कि भाई कौन कौन से इसमें अल्फाज हैं जो आपको मुश्किल लगता है, तो वो आप स्किप भी कर सकते हैं। कैसे स्किप करना है वो आपको बताऊंगा, ठीक है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये कि आपको जल्दबाजी नहीं करनी, कोई भी स्पीड नहीं दिखानी स्टार्टिंग में, सिंपली लिखना है आपको। सिंपल का मतलब ये नहीं कि बहुत ही स्लो हो जाएं, लेकिन नॉर्मल जो आपकी स्पीड है, फॉर एग्जांपल अगर आपकी 35 स्पीड है, अगर आप जो है घर पे प्रैक्टिस करते हैं, और वहाँ पे अगर आप जो है जल्दबाजी करते हैं कि भाई मेरी जो है वो ज़्यादा आ जाए, तो ऐसा वहाँ पे नहीं करना। जल्दबाजी में क्या होगा कि आपकी जो टाइपिंग है वो डिक्रीज़ हो जाएगी, और वो लोग वहाँ पे नेट जो है वो स्पीड लिखते हैं, प्लस में आपकी एक्यूरेसी भी लिखते हैं। तो एक्यूरेसी आपकी 90 से अबव होनी चाहिए तो बेहतर है, अगर कम है तो फिर भी कोई बात नहीं, लेकिन 90 से अबव होनी चाहिए तो बेस्ट है, ठीक है। और टाइपिंग स्पीड उनकी रिक्वायरमेंट जो है वो 30 वर्ड पर मिनट है, लेकिन आप कोशिश करें कि 40 तक जाएँ, 50 तक जाएँ, ठीक है। अब इस जो है पैराग्राफ को स्टार्ट करूंगा मैं, और आप कोशिश करें कि आप लोग मिस्टेक ना करें, ठीक है। मैं स्टार्ट करता हूँ, चार्ल्स बेबेज, ठीक है। अभी यहाँ पे जो है वो 1791-1871, ठीक है। वाज एन, यहाँ पे देखें एक मिस्टेक हो गई, एन इंग्लिश पॉलिटिशियन, ठीक है, फिलोसोफर, मैथमेटिशियन एंड साइंटिस्ट। सिंपली आप लिखते जाएं, कोई भी स्पीड आपको नहीं रखनी, सिंपली आप लिखेंगे
तो फिर आपकी जो टोटल स्पीड होगी वो माशाल्लाह अच्छी आएगी। ठीक है, फादर ऑफ कंप्यूटिंग फॉर हिज कंट्रीब्यूशन टू द बेसिक डिज़ाइन। कोशिश करें कि आपकी मिस्टेक ना हो तो बेहतर है। हिज ऑब्जर्वेशंस in 1830 regarding the decline of science in the England of the time are timeless। अच्छा, अगर आप जो है ये पहला पैराग्राफ कंप्लीट कर लेते हैं तो आप समझ जाइएगा कि आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो 40 से अबोव है। ओवर एज ऑफ टेक्नोलॉजी, ये पहला जो कंप्लीट जो पैराग्राफ है। दे कैन प्रोवाइड us with useful insight into the way we approach this critical subject, that the state of knowledge in any country will exert a directive influence। ठीक है, अभी ये जैसे आपका ख़त्म हो जाएगा तो ख़त्म होने के बाद आपको यहाँ पे जल्दबाजी में इंटर नहीं करना। ठीक है, अगर आप यहाँ पे इंटर करेंगे तो फिर आपको वो लोग फेल कर देंगे, आपकी जो स्पीड है वो फिर वहाँ पे वो लोग नहीं लिखेंगे। आपको जल्दबाजी में यहाँ पे इंटर नहीं करना, क्योंकि वहाँ पे जो आपके ऊपर जो वो इन्विजिलेटर्स होंगे जो आपको सुपरविजन कर रहे होंगे आपके ऊपर, जो वहाँ पे लड़के होंगे, तो फिर वही जो है इसको इंटर करेंगे, उसके बाद जो है वो स्पीड लिखेंगे आपकी। मैं यहाँ पे इंटर करता हूँ। ठीक है, यहाँ पे मेरी 49 आई है और जो ग्रास स्पीड है वो 51 है। वैसे एक्यूरेसी जो है वो 96 है। मैंने टेस्ट में यही वाला पैराग्राफ किया था, तो यहाँ पे वहाँ पे मेरी जो है वो नेट स्पीड 50 आई थी, एक्यूरेसी सेम आई थी 96%। ठीक है, तो फिर ये आपकी लिखेंगे। फर्स्ट ये आपकी जो है वो नीचे नेट स्पीड लिखेंगे, उसके बाद एक्यूरेसी जो है दोनों लिखेंगे, और ये आपकी स्लिप पे लिखेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई प्रूफ मिले तो फिर आप स्लिप की 2 कॉपीज़ लेकर जाइएगा। एक कॉपी पे जो है वो लिख के खुद अपने पास रखेंगे और दूसरी कॉपी पे आप खुद उनसे लिखवा लीजिएगा, ताकि आपके पास वो एक प्रूफ हो कि भाई हमारी ये इतनी स्पीड आई है। ठीक है, वो आप जो एक जो ओरिजिनल कॉपी है आपकी स्लिप की, ओरिजिनल कॉपीज तो नहीं होती है वैसे तो, फोटो कॉपी यानी कि प्रिंट करवाते हैं आप, लेकिन जो जिसपे वो स्टैम्प वगैरह लगाते हैं वो ओरिजिनल कॉपी जो स्लिप की होगी वो अपने पास रख लेंगे। और जो दूसरी अगर आप अपने पास वो लेकर जाते हैं एज अ प्रूफ के तौर के, भाई आपको याद हो कि भाई इतनी मेरी जो टाइपिंग स्पीड है, तो वहाँ पे जो है उनसे आप लोग जो है वो लिखवा लीजिएगा कि भाई ये मेरी इतनी स्पीड आई है। तो ये एक इंस्ट्रक्शंस हैं, आपको जो है वो जो है मतलब जल्दबाजी नहीं करनी है वहाँ पे। अच्छा, इसमें कोई एक चीज़ में आपको फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपको कोई वर्ड जो है मुश्किल लगता है, फॉर एग्जांपल ये देखें यहाँ पे सीम वर्ड तो वैसे तो सिंपल ही है, लेकिन मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बता देता हूँ। ठीक है, यहाँ पे हम लिखते हैं इट मे नॉट सीम। ठीक है, अगर आप सीम को स्किप करना चाहते हैं तो आप उससे अगले वाला वर्ड जो है वो लाइक ये वाला लिख लें। ठीक है, लाइक लिखेंगे तो सीम स्किप हो जाएगा, लेकिन ये आपकी एक्यूरेसी को किल करेगा, ये आप लोग याद रखिएगा, आपकी एक्यूरेसी को ये किल करेगा। अ बिग डील टू यू। ठीक है, बट यूर, अगर आप टाइपिंग नहीं लिखना चाहते, आपको मुश्किल वर्ड लग रहा है तो आप स्किल्स लिखेंगे तो ये स्किप हो जाएगा। ठीक है, मे बी प्लेसिंग आपको मुश्किल लग रहा है तो आप यू लिखें तो स्किप हो जाएगा। ठीक है, राइट आउट ऑफ जॉब ऐसे लिखते जाएं। ठीक है, वेल मोर स्पेसिफिकली, स्पेसिफिकली देखें बड़ा वर्ड है तो आप यहाँ पे ये डैश की सिंबल लेके आगे चले जाएं, हो जाएगा। ठीक है, लेकिन ये आपकी एक्यूरेसी को किल करेगा, ये आप लोग याद रखिएगा। ऐसा ना हो कि भाई आप कहें कि भाई सर सबीला ने हमें बताया नहीं, हमारी एक्यूरेसी जो वो कम आ गई। लेकिन अगर आपको जो कोई एक वर्ड जो है वो मुश्किल लगता है तो उसको आप स्किप कर सकते हैं, इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन आप बार बार अगर कोई वर्ड जो है वो स्किप करेंगे तो फिर आपकी एक्यूरेसी जो है बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। ठीक है, तो बार बार नहीं कीजिएगा। जो आपको मुश्किल वर्ड लगता हो, जो लंबा वर्ड हो, जिसकी आपको मतलब टाइप करने में आपको मुश्किल हो, सिर्फ वही जो है वो वर्ड आप स्किप कर दीजिएगा। ठीक है, तो ये थी आज की वीडियो दोस्तों। उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि आपको टाइपिंग जो है कैसे करनी है वहाँ पे, और टाइपिंग में कौन कौन सी चीज़ें वहाँ पे रिक्वायर्ड होंगी और क्या तरीक़ेकार होगा वहाँ पे, ये सारी चीज़ें हैं। ठीक है, उम्मीद है कि आप लोगों को ये पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आपके पास मज़ीद ऐसी वीडियोज़ आसानी से पहुँच सकें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं अगली वीडियो में।